Hello and a very warm welcome to today's session brought to you by Team Baiju's Exam Prep. Today we're here for your Das Kadam series, which is a series that is conducted on Tuesdays, Thursdays, Saturdays on the YouTube platform of Baiju's Examination Prep, the NetWing. And of course, this is a bilingual series. Today we're of course going to be continuing our analysis on your English language teaching as well as language. We are looking at your Unit 5, and so far we've spoken about a lot of things related to language teaching. We have also discussed a couple of questions related to the same, what kind of questions you get. Today's class is going to be interesting because we'll be talking about a very important aspect of language studies, which is linguistics. Linguistics is also important because it's a broad area of research that you can undertake your research studies as well. And additionally, what you are able to see is that there are various approaches towards your linguistic analysis. And ever since we've seen that language has become a part of a scientific area of domain and discussion, linguistics has definitely played a very, very critical role. So without further ado, let's just very, very quickly get started with today's topic. For any concern related to the class, I'll also share the link of the class with all of you on the Telegram platform so that all of you can also join. Please stay tuned and connected to the Telegram channel that we are having. Let's just very, very quickly get started. Good evening, everyone. Good evening. I hope all of you are doing very well. I will be sharing the schedule also, which is upcoming this week. I've shared the link of today's class also on the Telegram platform. It's Neerja English UGC Net. Please feel free to connect on the Telegram platform as well. Chalo, deri nahi करते हुए फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को. अब हम लोग आज जो टॉपिक करने वाले हैं वो है लिंग्विस्टिक्स के ऊपर. लिंग्विस्टिक्स का एक बेसिक एस्पेक्ट जो होता है वो आपका एस्पेक्ट्स ऑफ लैंग्वेज से रिलेटेड होता है. दैट मीन्स जो लैंग्वेज है उसके क्या क्या एस्पेक्ट्स हैं, उसके क्या क्या पार्ट्स हैं. इसके अंदर हम फोनोलॉजी, मॉर्फोलॉजी, सिंटैक्स, सिमेंटिक्स, इन सारी चीज़ों को देखते हैं. सो फॉर इंस्टेंस, अगर आप फोनोलॉजी पढ़ रहे हो, मॉर्फोलॉजी पढ़ रहे हो, सिंटैक्स पढ़ रहे हो, सिमियोलॉजी को देख रहे हैं, इवन सिमियोलॉजी इज basically now these days becoming really very important, which is nothing but the study of science, so ye sari ki sari cheeze aapki analysis ke time par aa jati hain. And when we are talking about the schools of linguistics, ye bhi ek bahut hi interesting aur ek important area of search hai, ek important area of expertise hai jiske bare mein hame pata hona chahiye. Ab basic cheez se start karte hain before we come on to the schools of linguistics. Theek hai, even before we talk about the schools of linguistics, hum log schools of linguistics ko baat karne se pehle, let's just try and अंडरस्टैंड कि ये जो लिंग्विस्टिक्स है ये कहां से आ रहा है. तो हमारा जो लैंग्वेज होता है उसका बेसिकली क्या पर्पस है. लैंग्वेज इज बेसिकली मेंट फॉर द पर्पसेस ऑफ कम्युनिकेशन. लैंग्वेज कम्युनिकेशन प्रोसेस को फॉस्टर करता है. वी आर यूजिंग लैंग्वेज इन ऑर्डर टू कन्वे थॉट्स. ये कहा जाता है कि ह्यूमन थॉट वॉज एक्चुअली अ नेब्यूला बिफोर द इन्वेंशन ऑफ लैंग्वेज. शून्य था जो भी हम लोग सोच रहे थे, जो भी हमारे आइडियाज थे, क्योंकि हम उनको वी कुडंट एक्चुअली convey those ideas, तो वो जो human thought था ना वो nebula था, वो शून्य था. Only because of language did we have a proper structure, did we have a proper purpose. तो हम लोग देखते हैं whenever we are talking about the various schools of linguistics, before understanding the various schools of linguistics, it's also important for all of you to know about what is language. ठीक है, देखो language is playing a very important communicative part. Language हमें communication में help कर रहा है. And remember, communication is both your verbal communication as well as your non-verbal communication. इससे related भी question आपको पूछा जाता है related to non-lingual non-verbal communication जो आपका आ जाता है. Concept of para languages आपका आ जाता है इसी के अंदर ही. तो basically हमारे जो language के definitions हैं वो कई सारे definitions आए हैं. जैसे for instance Aristotle ने language के definition में क्या कहा हुआ है, ये हम लोगों ने class में भी करा हुआ है. That speech is a representation of the experience of the mind. Speech is a representation of the experience of mind. जो चीज हमारा mind experience कर रहा है, speech उसको उसको एक तरह से describe कर रहा है. तो schools of linguistics को पढ़ने से पहले, it is also important for all of us to understand that what is the role that language is playing. What is the role that language is playing? तो Aristotle का definition यहाँ पर आपको याद रखना चाहिए about language. What is Aristotle saying? कि speech is actually giving representation to everything that our mind is able to conceive. हमारे mind के अंदर जो picture आ रही है, that
that is getting a proper form in the form of language. Then you're also having a lot of other people like Bloomfield also giving their definition. Safir is also giving Safir-Whorf theory. Se aapko questions aapke exams mein aate bhi hai, is unit se. So basically, and of course Chomsky. Chomsky ke baare mein aaj hum padhenge because we are talking about linguistics. We will talk about generative grammar also. So ye sari ki sari cheeze hum log dekhne wale hain. We will be looking at all these things. So automatically it will become important for all of you to understand that. ठीक है, एक चीज आपको याद रखनी है that whenever we are talking about languages, languages are also very context driven. They are very context specific. आप जिस तरह से बात करते हैं, किस तरीके से बात करते हैं, क्या स्पीच का अडॉप्शन होता है, that is also dependent on your context. ठीक है, और levels of language क्या है? If there is a question related to the levels of language, और ये easy question आपका exam में पूछा भी जाता है, what are the various levels of language learning that we are having? तो हम लोग whenever we are trying to understand the sound pattern of the language, that is called phonology. जब हम words का कैसे formation होता है उसको morphology बोलते हैं. Right, the sound pattern of the language is called phonology. ये जो words हैं इनको हम meaning कैसे, इनके हम meanings कैसे बनाते हैं, ये हम लोग semantics के जरिए पढ़ते हैं. Syntax, किस तरह का इनका arrangement होता है, ये जो words हैं जिनकी ध्वनि निकल रही है, तो जो sound है वो आपका phonology करता है, जो sound है वो आपका phonology करता है, जो words का formation है वो morphology देखता है, जो words का meaning निकल रहा है वो semantics के द्वारा देखा जाता है, और words का जो अरेंजमेंट होगा किस तरह से मुझे अरेंज करना है, जैसे इंग्लिश के अंदर मेरा सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट अरेंजमेंट आता है, तो दिस इज समथिंग दैट आई स्टडी अंडर सिंटैक्स. सिंटैक्स के अंदर वी आर एबल टू स्टडी ऑल दीज एस्पेक्ट्स. तो हमें क्या पता चलता है, वी आर एबल टू सी दैट लैंग्वेज के अंदर देर आर लेवल्स ऑफ लैंग्वेज, देर आर लेवल्स ऑफ लैंग्वेज, आपका सिमेंटिक्स, प्रैग्मेटिक्स, सिंटैक्स, मॉर्फोलॉजी, फोनोलॉजी. तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आपका एग्जाम में बहुत ईजी आता है ये है कि आपको दे देते हैं कि फोनोलॉजी का क्या मतलब है, या फोनोलॉजी के कुछ टर्म्स हो गए फोनीम्स, मॉर्फोलॉजी से रिलेटेड मॉर्फीम्स, एलोफोन्स, ये सारे के सारे आपके क्वेश्चंस बेस्ड आ जाते हैं, विच आर रियली इजी टू स्कोर, विच आर रियली इजी टू स्कोर ऑल्सो. ठीक है, तो ये यहाँ पर व्हाट यू आर एबल टू सी इज कि इन सारे एलिमेंट्स को हम लेवल्स ऑफ लैंग्वेज कहते हैं. अब ह्यूमन लैंग्वेज सिस्टम जो है ये बहुत ही डिफरेंट लैंग्वेज सिस्टम है, ये एनिमल लैंग्वेज सिस्टम से बहुत ज्यादा अलग है. एनिमल लैंग्वेज सिस्टम से बहुत ज्यादा अलग है ह्यूमन लैंग्वेज सिस्टम. इट इज अ वेरी यूनिक सिस्टम ऑल टुगेदर दैट वी आर हैविंग. इसके अंदर क्रिएटिविटी है, इसके अंदर आर्बिट्ररीनेस है. देखो कुछ फीचर्स क्या है ह्यूमन लैंग्वेज के, कि हम इसमें क्रिएटिविटी को यूज कर रहे हैं. यहाँ पर हम एक कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे, पैरोल का कॉन्सेप्ट. तो पैरोल के कॉन्सेप्ट में क्या है, परफॉर्मेंस, जो लैंग्वेज का परफॉर्मेंस पार्ट है, जो अटरेंस पार्ट है, दैट इज अ वेरी क्रिएटिव प्रोसेस. आर्बिट्ररीनेस, देर इज एन आर्बिट्ररी रिलेशनशिप बिटवीन व्हाट आई कॉल अ वर्ड और उसका मीनिंग क्या है, देर इज अ वेरी आर्बिट्ररी रिलेशनशिप, देर इज अ वेरी वेरी आर्बिट्ररी रिलेशनशिप दैट वी आर हैविंग. ठीक है, और हमारी जो ह्यूमन लैंग्वेज है दैट्स वेरी डायनामिक, दैट इज मॉडिफाइबल, वी कैन चेंज द लैंग्वेज, राइट. या तो इससे रिलेटेड आपका एक और क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि होता है आपका origins of language से. origins of language से, can anyone quickly tell me what are the various theories related to the origins of language? जो जो हम लोग बोल रहे हैं, तो सबसे पहला point हम लोगों ने बोला language का क्या importance है. हम लोगों ने वहाँ पे Aristotle के meaning को देखा कि according to Aristotle language is basically trying to give, or you know your language is trying to give meaning to the thought. जो चीज conceive करी हुई है हम लोगों ने दिमाग में उसको language ही आवाज देता है, उसको language ही proper आवाज दे रहा है in a way. So this is also really important for all of us to understand. Origins क्या है बच्चे, what is the origins, what are the various theories related to the origins of language. This is also a very important question जो कि आपका exam में as it is आता है. You should be aware about it. आपका एक theory है आपका bow wow theory. ठीक है, इस तरह की थ्योरी भी आती है. आप जब आज अपने नोट्स बना रहे हो ना, इसको एज इट इज नोट्स बनाना. लैंग्वेज का डेफिनेशन जैसे एरिस्टोटल ने दिया है, ब्लूमफील्ड ने दिया है, साफिर ने दिया है, तो इन सारे के जो लैंग्वेजेस के डेफिनेशन हैं उनको आप एक बार अच्छी तरह से लिख लेना. फिर सेकेंड पॉइंट में आप आके लेवल्स ऑफ लैंग्वेजेस को लिख लेना. थर्ड पार्ट के अंदर आपको ओरिजिन्स ऑफ लैंग्वेजेस के बारे में भी पता होना चाहिए. जैसे आपका बाउ वाउ थ्योरी है, व्हाट इज अ बाउ वाउ थ्योरी. बाउ वाउ थ्योरी कहता है कि जिस तरह से, जैसे हम कहते हैं ना कैट्स को मियाओ कैट, जो बच्चे से अगर आप पूछो कि बच्चे ये क्या है, तो वो क्या कहता है, वो कहता है मियाउ कैट है. सो व्हाट इज दैट, दैट इज अ वर्ड इज कमिंग थ्रू द ओरिजिन्स ऑफ द साउंड दैट वाज बीइंग मेड.
तो बाउवाउ थ्योरी ये कह रहा है कि जैसी चीजें, जैसे यू नो स्नेक की आवाज आती है हिस, सो यू लाइक हिस कर रहा है. सो बाउवाउ थ्योरी इज के जो जैसा लाइक यू नो क्रीचर होता है, जो जैसी आवाज निकाल रहा होता है, आप उसको उस तरह का नेमिंग प्रोसेस दे देते हो. ऐसे हमारी वेरी गुड अकस्मिता, एब्सोल्युटली राइट. वेरी गुड कुहू, वेरी गुड अंशु, वेरी गुड लिची, एब्सोल्युटली राइट. ये सारे के सारे आपके क्या हैं? सो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट पूपू थ्योरी, बाउवाउ थ्योरी, डिंग डोंग थ्योरी, यू ही यू थ्योरी, टाटा थ्योरी, ये सारे के सारे आपके ओरिजिन्स ऑफ लैंग्वेज के अंदर आते हैं. ठीक है, इसी तरह से आपका टाटा थ्योरी क्या कहता है? What is your Tata theory of language talking about? Tata theory आपको कहता है कि पहले जैसे जो words जिनके साथ हम gestures करते थे, वो words भी Tata, मतलब you know how we used to do gestures, उस तरह से the words started being called. उस तरह से words started, मतलब ये लोग कहना चाह रहे हैं कि language start कैसे हुई? How was language started to begin with? How did we start language? What was the origin of language? What is the origin of language that we're able to look at? ठीक है, इसी तरह से आपका ding dong theory क्या कहता है? Ding dong, डिंग डोंग बेल बजती है तो हमें पता चल जाता है कि दरवाजा खोलना है एको की वजह से. सो जिस तरह का एको आता है उसी तरह से वर्ड्स ओरिजिनेट हुए. तो ये आपकी कुछ कुछ थ्योरीज हैं. आपको ओरिजिन्स ऑफ थ्योरीज के बारे में भी पता होना चाहिए लिंग्विस्टिक्स के अंदर. इसके बाद आपको लैंग्वेज फैमिलीज के बारे में पता होना चाहिए. आजकल ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है रिलेटेड टू लैंग्वेज फैमिलीज, राइट, क्योंकि इसके ऊपर भी रिसर्च स्कॉलर्स ने रिसर्च करा हुआ है. तो लैंग्वेज जो आपकी फैमिलीज हैं उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कौन लैंग्वेज किस तरह की है. फिर आपको ना सिर्फ लैंग्वेज फैमिलीज और उनके ग्रुप्स के बारे में पता होना चाहिए, जैसे आपका इंडो यूरोपियन, इंडो आर्यन, द्रविडियन, एफ्रो एशियाटिक, ये जो सारे आपके फैमिलीज होते हैं उनके बारे में तो यू शुड डेफिनेटली नो अ लिटिल बिट, बिकॉज उससे भी आपके वर्ड्स वो पूछ देते हैं दैट फ्रॉम वेयर आर दीज वर्ड्स कमिंग. सो इट्स ऑलवेज अ गुड आइडिया कि अगर आपको लैंग्वेज फैमिलीज का पता है, बिकॉज अ लॉट ऑफ टाइम्स वी आर एबल टू सी दैट दिस क्वेश्चन ऑल्सो कम्स रिलेटेड टू योर लैंग्वेज फैमिलीज. ठीक है, फिर एक क्वेश्चन आपसे आता है कि वॉट आर द वेरियस functions of languages, हम language का use कहाँ पर करते हैं, where all are we able to use language, language का function क्या है. देखो language के कई सारे functions होते हैं. एक तो वो information को convey करता है, तो language हमारी informational होती है. It is trying to convey information. Language के through ही आपको पता चलेगा कि कोई चीज़ खुल गई है, कोई चीज़ बंद हो गई है, कोई चीज़ start हो गई है, there is some class which has been organized, there is some class which has not been organized. तो what is it that you are able to see? You are in a position to see something which is very very brilliantly termed as your informational purpose of language, which is very very popularly termed as your informational purpose of language. जो आपका informational purpose होता है language का वो आ जाता है. फिर emotions express करने के लिए we use language. We are also using language for aesthetic purposes. अगर हमारा कुछ भी मन कर रहा है, so we are able to write that thought process. So aesthetic purposes के लिए we are using language. We are also using language for our emotional needs. तो ये हमें expression देते हैं. Aesthetic purpose, emotional purpose, they are able to ensure a proper bond. Phatic, social bonds. Phatic communication में भी help करता है कि कैसे हम लोग relationships बनाते हैं. Phatic communication पे question भी आपका पूछा गया है. What is phatic communication? How are you able to use language for maintaining social bonds? कैसे आप social bonds को maintain करते हो? How are you able to maintain social bonds? That is what phatic communication networks are telling you. That is what phatic communication is telling you. That is what is associated with phatic communication. ठीक है, और यू नो यहाँ पर आपका लियोनार्ड ब्लूमफील्ड और फॉर इंस्टेंस सोशोर ऑल्सो एज वेल एज सर विलियम जोन्स, ये सारे लोग क्या कर रहे हैं? दे आर ऑल ट्राइंग टू कॉन्ट्रीब्यूट टू द एवोल्यूशन ऑफ लिंग्विस्टिक्स एज वी नो इट टूडे, टू द एवोल्यूशन ऑफ लिंग्विस्टिक्स एज वी नो इट टूडे. तो ये सारी की सारी चीजें ऑफकोर्स आपकी आ जाती हैं, विच आर रियली इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ यू टू कीप इन माइंड वेन एवर यू आर लुकिंग एट लैंग्वेजेस. ठीक है, अब इसके बाद ये छोटी छोटी चीजों के बाद एक जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपकी है वो है आपका एस्पेक्ट्स ऑफ लिंग्विस्टिक्स. ठीक है, आपके वेरियस स्कूल्स ऑफ लिंग्विस्टिक्स क्या हैं? आपके चार प्राइमरी स्कूल्स ऑफ लिंग्विस्टिक्स हैं. कॉग्निटिविज्म, जो कि बात करते हैं कि कैसे हाउ इज लैंग्वेज एसोसिएटेड विद द ब्रेन, हाउ द ब्रेन इज एक्चुअली लीडिंग टू द डेवलपमेंट ऑफ योर लैंग्वेजेस. जेनरेटिविज्म, जेनरेटिविज्म हम लोग जेनरेटिव ग्रामर के प्रिंसिपल को भी वी विल बी लुकिंग एट. स्ट्रक्चरलिज्म, फंक्शनलिज्म. तो ये आपके कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कूल्स ऑफ लिंग्विस्टिक्स आ जाते हैं. दीज आर some of the very very popular schools of linguistics that we are having. One second. So sorry. Right, so these are the various kinds of schools of
डेवलपमेंट स्कूल्स ऑफ लिंग्विस्टिक्स दैट यू आर हैविंग. और जब से हम लोगों ने लैंग्वेज को साइंटिफिकली देखना शुरू कर दिया है, जब से वी हैव एंटर्ड द डोमेन ऑफ साइंटिफिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज, वॉट वी आर एबल टू ऑब्जर्व इज द फैक्ट दैट लैंग्वेज हैज बीन क्लासिफाइड, इट्स बीन अंडरस्टूड. काफी सारी ब्रांचेस आ गए हैं, देर आर सेपरेट लैंग्वेज एंड लिंग्विस्टिक कोर्सेज ऑल्सो जो लैंग्वेजेस को अच्छी तरह से एनालाइज करते हैं. पैराडिग्मैटिक, सिंटिग्मैटिक, दे आर ऑल्सो ट्राइंग टू लुक एट. सो पैराडिग्मैटिक क्या होता है, सिंटिग्मैटिक क्या होता है, विल जस्ट टॉक अबाउट इट. डायक्रॉनिक, सिंक्रॉनिक वे क्या होता है, वो भी हम लोग अभी देखेंगे इन सारी चीजों को. तो एक एक करके इसको लेते हैं, ठीक है, एक एक करके इसको लेते हैं. लेट्स जस्ट क्विकली स्टार्ट विद स्ट्रक्चरलिज्म एज अ स्कूल ऑफ लिंग्विस्टिक्स, क्योंकि स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक्स आजकल बहुत पॉपुलर है. एंड एज लिटरेचर स्टूडेंट्स ऑल्सो वी आर लुकिंग एट स्ट्रक्चरलिज्म. हम लोग यू नो इवन इन द क्लास रूम वी वर ट्राइंग टू लुक एट स्ट्रक्चरलिज्म. सो आई होप इट्स एबल टू मेक अ कनेक्शन ओवर देयर एज वेल. ठीक है, देखो अब व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक्स, सबसे पहले तो हमें याद रखना है कि फर्डिनेंड डी सोश्योर ने जहां पर कोर्स इन जनरल लिंग्विस्टिक्स लिखा था, ही बिकेम अ पेट्रियार्क, ही बिकेम अ मेजर मेंबर हु स्टार्टेड दिस एंटायर ट्रेंड ऑफ स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक्स. ही स्टार्टेड दिस एंटायर ट्रेंड ऑफ स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक्स. ठीक है, इन्होंने स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक्स के ट्रेंड को स्टार्ट किया. अच्छा, नाउ व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक्स, व्हाट यू ऑल्सो हैव टू अंडरस्टैंड इज दैट स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक्स इज अ वेरी साइंटिफिक वे ऑफ लुकिंग एट, इट्स अ वेरी वेरी साइंटिफिक वे ऑफ लुकिंग एट लैंग्वेज. एंड ये आपको properly as you know language as a system of science, language as having your signifier and signified, un cheezon ko achhi tarah se observe karwata hai. Now what are some of the major contributions that Saussure is making. Kafi sare important contributions hai. First of all, he talks about sign. Language is made up of sign is divided into signifier and signified. Theek hai, signifier hai as well as signified hai. Then he's also talking about the concept of lang and parole. What is this concept of lang and parole? Lang is actually the system of language. Lang is a system of language. It is fixed and it is permanent. Bahut hi rarely isko change kiya jata hai. बहुत ही रेयरली हम ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स को चेंज करते हैं. वी आर रेयरली चेंजिंग द पैटर्न्स ऑफ ग्रामेटिकल कंस्ट्रक्शंस. सो हम लोग ग्रामेटिकल कंस्ट्रक्शंस को इतना ज्यादा चेंज नहीं करते हैं. परोल एज अ कॉन्सेप्ट इज अ कॉन्सेप्ट व्हिच इज टॉकिंग अबाउट अटरेंसेस, जो आपका परफॉर्मेंस होता है, व्हिच इज बेसिकली द परफॉर्मेटिव पार्ट, दैट इज बेसिकली कॉल्ड एज योर परोल. सो द परफॉर्मेटिव पार्ट बिकम्स एन एग्जाम्पल ऑफ परोल. तो सोश्योर व्हाट इज ही टेलिंग अस, ही इज टेलिंग अस देयर इज लाइक यू नो देयर इज फिक्स्ड परमानेंट सिस्टम जिसके बेसिस से वी आर एबल टू क्रिएट आर अटरेंसेस, सो दैट इज अ डिफरेंस बिटवीन अ लैंग एंड अ परोल. दैट इज अ डिफरेंस दैट ही टॉक्स अबाउट बिटवीन अ लैंग एंड अ परोल. ठीक है, तो ये पॉइंट आप इसको यहां पर याद रख सकते हो. ऑल्सो वट ही इज टेलिंग अस इज अबाउट सिंक्रॉनिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज एंड डायक्रॉनिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज. डायक्रॉनिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज लुक्स एट लैंग्वेज ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम डू. ठीक है, जैसे ओल्ड इंग्लिश में इंग्लिश किस तरह से बोली जाती थी, देन मिडिवल इंग्लिश में इंग्लिश के अंदर क्या क्या चेंजेस आए, देन मॉडर्न इंग्लिश में क्या हुआ, व्हाट इज दिस, दिस इज एन एग्जांपल. इफ यू आर स्टडिंग लैंग्वेज ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, दैट इज कॉल्ड डायक्रॉनिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज. इसको कैसे याद रखेंगे, डू से याद रखेंगे, दैट डी ओ डू, राइट. सो डायक्रॉनिक इज व्हेन यू आर ट्राइंग टू स्टडी द हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस ऑफ अ लैंग्वेज, बट सिंक्रॉनिक इज व्हेन यू आर लुकिंग एट लैंग्वेज एट दैट पर्टिकुलर मोमेंट. सिंक्रॉनिक क्या हो जाता है बच्चे, सिंक्रॉनिक इज व्हेन यू आर लुकिंग एट लैंग्वेज एट दैट प्रेजेंट मोमेंट, एसपी. सो आपको ये याद रखना है, डू एंड एसपी. सिंक्रॉनिक, डायक्रॉनिक, दिस इज द डिफरेंस दैट यू हैव टू रिमेंबर. पीपल हु अटेंडेड द मॉर्निंग क्लास, दिस शुड बी अ गुड रिविजन. और इसके बाद आई एम श्योर लाइक यू नो ऑल ऑफ यू शुड बी एबल टू एस दिस पार्ट एंटायरली. ठीक है, तो सिंक्रॉनिक क्या करता है, सिंक्रॉनिक इज इग्नोरिंग द हिस्टोरिकल पार्ट. उसको कोई लेना देना नहीं है कि पहले क्या हो रहा था. रिमेंबर क्लासरूम स्टूडेंट्स, आई गिव यू द एग्जाम्पल ऑफ द वर्ड ग्लैमर. ग्लैमर जो वर्ड है, आजकल हम इसको किससे एसोसिएट करते हैं, दैट यू नो समवन बिकम्स अ सेलिब्रिटी देन ही इज ग्लैमरस. बट अदरवाइज ग्लैमर वाज अ वर्ड व्हिच वाज एक्चुअली एसोसिएटेड विद विचेस. ग्लैमर वाज अ वर्ड दैट वाज एसोसिएटेड विद सुपरनैचुरल. ग्लैमर वाज अ वर्ड दैट वाज एसोसिएटेड विद समथिंग दैट यू कांट रियली अंडरस्टैंड.
तो दिस इज समथिंग जो अगर कोई पर्सन स्टडी करे कि ग्लैमर ग्लैमर के पुराने नोशंस क्या थे और अब क्या नोशंस हैं, व्हाट काइंड ऑफ स्टडी इज ही एंगेजिंग इन, इज इट अ सिंक्रोनिक स्टडी और इज इट अ डायक्रॉनिक स्टडी? इट इज अ डायक्रॉनिक स्टडी बिकॉज यू स्टडिंग लैंग्वेज ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. लेकिन अगर ग्लैमर को आई एम लुकिंग एट द वर्ड यूसेज इन दैट पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट ओनली एट दैट पर्टिकुलर मोमेंट ओनली, देन दैट इज एन एग्जाम्पल ऑफ सिंक्रोनिक स्टडी. देन दैट इज एन एग्जाम्पल ऑफ सिंक्रोनिक स्टडी. तो सिंक्रोनिक स्टडी इज लुकिंग एट लैंग्वेज एट अ गिवन पॉइंट ऑफ टाइम एट द प्रेजेंट टाइम. इसको हिस्ट्री से कोई लेना देना नहीं है. इट इज नॉट इंटरेस्टेड इन द हिस्टोरिकल डेवलपमेंट ऑफ लैंग्वेज. इट इज नॉट एट ऑल कंसर्न अबाउट द हिस्टोरिकल लाइक यू नो एस्पेक्ट्स ऑफ द लैंग्वेज. ऑल इसको क्या क्या लेना देना है, इट इज ओनली and only concerned with, it is only and only concerned with the fact ke at a particular given point in time aap kaise ek work of art ko dekh rahe ho. That is what it's really concerned about. Diachronic on the other hand is looking at the evolution ke over a period of time languages mein kya kya changes aaye hain, languages mein kya kya changes aaye hain, that is what diachronic study is trying to look at. अब देखो सोश्योर के लिंग्विस्टिक्स में हमारे दो कंपोनेंट्स भी होते हैं साइन के. वन इज अ सिग्निफायर एंड द अदर इज अ सिग्निफाइड. द सिग्निफायर क्या होता है, वेन एवर आई एम टॉकिंग, सो फर्स्ट ऑफ ऑल सोश्योर इज सेइंग लैंग्वेज इज अ सिस्टम ऑफ साइंस. लैंग्वेज इज अ सिस्टम ऑफ साइंस एंड साइंस आर डिवाइडेड इनटू सिग्निफायर एंड सिग्निफाइड. नाउ व्हाट इज अ सिग्निफायर, व्हाट डू वी मीन बाय अ सिग्निफायर? अ सिग्निफायर इज प्रेडोमिनेंटली, फॉर इंस्टेंस इफ आई एम ट्राइंग टू टॉक अबाउट से इफ आई से अ पेन, ओके, सो जो मैं बोल रही हूँ वेन आई saying pen, P-E-N, या तो बोल रही हूं या मैं लिख रही हूं पेन, दैट इज द सिग्निफायर. और ये जो एक्चुअल पेन हो जाता है, ये जो एक्चुअल पेन हो जाता है, दैट इज द सिग्निफाइड, दैट इज द सिग्निफाइड, दैट बिकम्स द सिग्निफाइड. ओके, सो द सिग्निफायर इज बेसिकली द फिजिकल यू नो और द साउंड इमेज ऑफ द साइन. जो साउंड इमेज है ऑफ द साइन उसको हम क्या कह रहे हैं, दैट इज समथिंग दैट वी आर लेबलिंग एज अ सिग्निफायर. और जो एक्चुअल में, जो एक्चुअल में जो चीज आ रही है, दैट इज बिकमिंग द सिग्निफाइड. सो दैट इज अनदर एस्पेक्ट दैट सोश्योर टॉक्स अबाउट. तो लैंग पैरोल के बारे में बताते हैं, डायक्रॉनिक सिंक्रॉनिक के बारे में बताते हैं, एंड ही इज आल्सो ट्राइंग टू टेल अस अबाउट हाउ लैंग्वेज इज मेड अप ऑफ अ सिस्टम ऑफ साइंस एंड दीज साइंस आर फर्दर डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरीज. ठीक है, स्टूडेंट्स हु अटेंडेड द मॉर्निंग क्लास, इट्स अ रिविजन फॉर यू. Students who have attended the mini module on structuralism, this is a revision for all of you, especially the structural linguistic part wala jo hai, right? Now there is another notion that we are having, and what is the other notion? The other notion is paradigmatic, paradigmatic and syntagmatic. ठीक है, paradigmatic and syntagmatic. Paradigmatic क्या है? It is looking at paradigms. What are paradigms? Paradigms are patterns. What are paradigms? Paradigms are patterns. And what do we mean by syntagmatic? Syntagmatic is something when you are only and only looking at the surface structure. ठीक है, तो अगर इफ यू आर ट्राइंग टू गो अ लिटिल डीपर, इफ यू आर ट्राइंग टू गो अ लिटिल डीपर एंड यू आर ट्राइंग टू लुक एट द पैटर्न्स, तो उसको हम पैराडिग्मैटिक स्टडी कहते हैं. वेयर अ सिंटैग्मैटिक इज ओनली लुकिंग एट द स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट. सिंटैग्मैटिक इज ओनली एंड ओनली कंसर्न्ड अबाउट द स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट. ठीक है, इसको कोई लेना देना नहीं है और किसी भी एस्पेक्ट से. ऑल दैट इट इज कंसर्न्ड अबाउट इज यू नो सिंटैग्मैटिक इज ओनली कंसर्न्ड अबाउट द सर्फेस. इट्स ओनली कंसर्न्ड अबाउट द सर्फेस. ठीक है, अच्छा एक फन क्वेश्चन मैं आपसे पूछती हूँ, ग्राफीमिक्स का क्या मतलब होता है? व्हाट डू वी मीन बाय द टर्म ग्राफीमिक्स? वैसे ये एक हम लोग क्लास और करेंगे ऑन द वेरियस aspects of language, लेकिन graphemics का क्या मतलब होता है? What do we mean by graphemics? Graphemics का क्या मतलब होता है? What is something that whenever, remember graph root word is actually associated with writings, right? So graphemics भी एक बहुत ही important aspect है language development का, where you're trying to look at, where you're trying to look at language as it's a written form. तो you know why am I bringing this? Because even when we are talking about language as a, when we are discussing about language as a written form, this is exactly what we are looking at. We are looking at the surface of the language at times, ठीक है? What are we looking at? We are predominantly concerned with the written structure, which is the surface level understanding that we are having. ठीक है, तो पैराडिग्मैटिक सिंटैग्मैटिक इज आल्सो अनदर इंपॉर्टेंट एनालिसिस दैट वी आर एबल टू सी दैट सोश्योर इज ट्राइंग टू एंगेज विद. ऑलराइट, देयर इज अनदर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट कि स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक्स ने किस किस को इंस्पायर किया था. सो स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक्स वाज एक्चुअली इंस्पायरिंग राइटर्स लाइक जैकबसन, ब्लूमफील्ड, इवन व्हेन वी आर लुकिंग एट ट्रोबोत्स्कॉय, ही वाज अ पर्सन हु वाज गेटिंग रियली इंस्पायर्ड बाय सोश्योरियन लिंग्विस्टिक्स. ऑफ कोर्स क्लॉडी लेवी स्ट्रॉस को अच्छी तरह से ट्रांसलेट करते हैं कोसन जनरल
linguistics को, but there are other writers also who are really getting inspired. उल्टा रोमन जैकोब्सन की क्लास को अटेंड करते हुए ही लेवी स्ट्राउस को ये पता चला कि भाई आई शुड बी रीडिंग द वर्क्स ऑफ फर्डिनेंड डी सोश्योर. व्हेन लेवी स्ट्राउस वाज एक्चुअली सो क्लॉडे लेवी स्ट्राउस व्हेन ही वाज अटेंडिंग अ लेक्चर ऑफ जैकोब्सन, रोमन जैकोब्सन, उनको तब ये रिकमेंडेशन मिला, राइट? एब्सोल्युटली राइट सारा. इट वाज प्रीवियसली कॉल्ड एज ग्रामेटोलॉजी, दैट इज ऑल्सो राइट. तो रोमन जैकोब्सन ने उनको बताया, क्लॉडे लेवी स्ट्राउस को बताया कि भाई यू शुड डेफिनेटली रीड सोश्योर्स राइटिंग एंड लुक द रेस्ट इज हिस्ट्री. We all know structuralism because of the fact that, you know, the fact that how we were able to see that Saussure was a person who was trying to give an analysis. Saussure's works were analyzed by Claude Lévi-Strauss. So, ye sari cheeze bhi, it is also important for all of you to keep in mind that how everyone's getting associated. Second part jo is lecture ka hai na, that we are focusing on is actually on Chomsky. Kyunki aspects of linguistics ke andar ek aapka aa jata hai element of structural linguistics aur dusra aa jata hai aapka element of जेनरेटिविज्म. तो चॉम्स्की से हमारा ये सारा कुछ लेना देना है. इससे आपके क्वेश्चंस भी आते हैं चॉम्स्की से, व्हाट इज चॉम्स्की टॉकिंग अबाउट, ठीक है? अच्छा, अब आपको ना दो पॉइंटर्स याद रखने हैं, दैट वी आर हैविंग यूरोपियन स्ट्रक्चरलिज्म एंड वी आर ऑल्सो हैविंग अमेरिकन स्ट्रक्चरलिज्म, ठीक है? हमारे यूरोपियन स्कूल्स ऑफ स्ट्रक्चरलिज्म भी हैं एंड वी आर ऑल्सो हैविंग अमेरिकन स्कूल्स ऑफ स्ट्रक्चरलिज्म ऑल्सो. अब इन दोनों में क्या फर्क है? व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन योर यूरोपियन स्कूल ऑफ स्ट्रक्चरलिज्म एज वेल एज योर अमेरिकन स्कूल ऑफ स्ट्रक्चरलिज्म? ये भी आपको पता होना चाहिए. Because a lot of times, you know, these questions are coming and people go absolutely wrong with these questions, jabki ye bahut hi zyada simplified, absolutely simple, easy questions hai, theek hai? Dekho, European structuralism ke andar aapke kai kai schools aa jate hai. Kaun kaun se schools aa rahe hai, sabse pehli baat. European structuralism mein aapke kaun kaun se schools aa rahe hai? Ek hai aapka Geneva school, alright? Ek hai aapka Geneva school. Phir hai aapka Prague school of linguistics. Yaad hai, Prague school bhi aapka aa raha hai. When you're looking at formalism, मैंने आपको formalism, new criticism पढ़ते हुए प्रमोद के नायर के टेक्स्ट को पढ़ने के लिए बोला था. If you've done that homework जो mini modules में मैंने आपको बोला था, you will be able to understand it absolutely correctly. फिर आपका एक आ जाता है Copenhagen school. फिर आपका एक क्या आ रहा है? एक आपका आ रहा है Copenhagen school. Copenhagen school आ रहा है. And lastly, you are having the London school. ठीक है? तो European structuralism is actually associated with GP, you can remember it as GPCL. ये आपके कुछ कुछ स्कूल्स हैं यूरोपियन स्ट्रक्चरलिज्म में, जिनीवा, प्राग, कोपेनहेगन एंड लंदन. ये आपके चार इंपॉर्टेंट यूरोपियन स्ट्रक्चरलिज्म के स्कूल्स हैं. स्कूल्स मतलब स्कूल्स ऑफ थॉट. दे आर ट्राइंग टू टेक इट फर्दर, दे आर ट्राइंग टू इन्वेस्टिगेट इट फर्दर, दे आर ट्राइंग टू लुक एट इट फर्दर, ठीक है? सो दैट इज वॉट वी आर बेसिकली एबल टू लुक एट. करिमा ग्राफीमिक्स, ग्राफ रूट वर्ड इज एसोसिएटेड विद योर राइटिंग एंड जस्ट लाइक यूर हैविंग फोनेटिक्स, जस्ट लाइक यूर हैविंग योर मॉर्फोलॉजी, उसी तरह से आपका ग्राफीमिक्स भी होता है. एंड एज वन ऑफ योर फ्रेंड्स हैज राइटली सेड, इट वॉज called as grammatology. It is a written part. हम लोग एक क्लास और करेंगे which will be on aspects of language. In that we will talk about all the levels of language और जो questions आपके exam में आते हैं उनको भी हम एक बार discuss कर लेंगे, ठीक है? So that is something that you can keep in mind. इनके centers कहाँ कहाँ पे हैं? Geneva का Switzerland के अंदर है, Prague का Czechoslovakia के अंदर है, Copenhagen का कहाँ पे है? Denmark में. Denmark is where you are able to have their center. और London का England के अंदर है, London का England के अंदर है. Right? So Switzerland is where Geneva is having, Czechoslovakia is Prague ka, Copenhagen is Denmark and London ka your center for the study is England. ठीक है? अब main ideas क्या हैं Geneva school के? Main ideas क्या हैं Geneva school के? The main ideas that they are talking about is the difference between Lang and Parole. ठीक है? They are talking about the difference between Lang and Parole, signified, paradigmatic also. So very similar to the ideas. ये मतलब you know European structuralism is borrowing from of course the ideas that are given by Ferdinand de Saussure and they're taking it further aur ye sare ke sare analysis, this is what they are basically interested in, this is what they are basically looking at. Theek hai? Isi tarah se Prague school of linguistics hai which is dealing with functionalism. Why are we highlighting this is to just let you know that how structuralism is actually impacting the academia, how structuralism is being used by many people. Structuralism ko properly wo log dekh rahe hain. American structuralism mein कौन कौन आ जाता है? बेंजामिन ली वॉर्फ आ जाते हैं अमेरिकन स्ट्रक्चरलिज्म में. अमेरिकन स्ट्रक्चरलिज्म इज आल्सो एसोसिएटेड विद एडवर्ड साफिर, सो साफिर वॉर्फ थ्योरी आपकी आ रही है. ल्यूपोल्ड, सॉरी, लियोनार्ड ब्लूमफील्ड इज आल्सो
affiliated with your American structuralism. So, aapka ek BUAS hai. This is a question that has come in your exams also, and I've given you in one of the tests also. BUAS, BOAS, is writing Handbook of American Indian Languages. Handbook of American Indian Languages. Handbook of American English Indian Languages. ये वाला work भी आपका आता है, right? Sanghvi, the YouTube classes are bilingual classes. The Daskadam classes on YouTube, they are bilingual classes. If you want to attend English exclusive, English only classes, you have to come on the application. उसके भी links are shared on the application platform itself. ठीक है? चलो तो ये पॉइंट, दिस इज समथिंग दैट यू नो यू हैव टू रिमेंबर. ऑलराइट, दिस इज समथिंग. सुनीता बच्चे, BUAS का एक वर्क है, हैंडबुक ऑफ अमेरिकन इंडियन लैंग्वेजेस. हैंडबुक ऑफ अमेरिकन इंडियन लैंग्वेजेस, दिस इज अ वर्क रिटन बाय BUAS, BOAS, BOAS. ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में आ भी चुका है. दिस क्वेश्चन हैज कम इन योर एग्जामिनेशन एज वेल. अब डिफरेंस क्या है यूरोपियन स्ट्रक्चरलिज्म के अंदर और आपके अमेरिकन स्ट्रक्चरलिज्म के अंदर? व्हाट इज द की डिफरेंस बिटवीन यूरोपियन स्ट्रक्चरलिज्म एज वेल एज अमेरिकन स्ट्रक्चरलिज्म? सो इफ यू आर ट्राइंग to analyze the difference between European and American structuralism, आप क्या देख पाते हो? European structuralism और ES, American structuralism और AS, ठीक है? European structuralism is actually giving importance to all the forms of languages. सारे forms जो language के होते हैं, वो सबको importance दे रहा है. Whereas American structuralism is only concerned about spoken form. It is only concerned about the spoken form. American structuralism किसके ऊपर focus कर रहा है? It is only looking at the spoken form. It is just trying to analyze. ये बाकी सारी चीजों को हटा रहा है and it is only looking at the spoken form itself. ठीक है, फिर आ जाता है आपका यूरोपियन स्ट्रक्चरलिज्म. यूरोपियन स्ट्रक्चरलिज्म एंशियंट लैंग्वेजेस के ऊपर फोकस कर रहा है, उनकी एवोल्यूशन के ऊपर फोकस कर रहा है. इट इज फोकसिंग आस्था लाइक ओके आस्था वी आर एंडिंग, डोंट वरी. ओके थैंक्स फॉर रिमाइंडिंग, थोड़ा सा ही बचा है फिर उसके बाद वी विल एंड इट ओनली. ठीक है, मैंने आज क्लासरूम बच्चों को ये लेकिन आई टोल्ड देम एंड आई बीटेड देम. आई सेड लाइक इट्स अ हाफ एन आवर क्लास. इट वाज सपोज्ड टू बी अ हाफ एन आवर क्लास, बट थैंक्स सो मच फॉर रिमाइंडिंग मी. आई विल ट्राई टू एक्सेलरेट. आई थॉट मैंने स्टार्टिंग में कॉन्टेक्स्ट इसलिए दे दिया था सो दैट यू ऑल कम टू नो कि लैंग्वेज के अंदर और क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है जो आपको कवर करने हैं. देखो यूरोपियन स्ट्रक्चरलिज्म आपको क्या बता रहा है? यूरोपियन स्ट्रक्चरलिज्म इज ऑल्सो ट्राइंग टू टेल यू दिस इज वॉट यूरोपियन. ओके चलो वापस आ जाओ सुरभि. Okay, what European structuralism is trying to talk about is very remember dichronic and synchronic way. So, wo dichronic way ko bhi endorse kar raha hai, theek hai? Whereas, you're able to see that, American structuralism is only focusing on native American Indian languages. Wo apni languages pe focus kar raha hai. It's not really concerned about other languages at all. There are many other differences, there are many other similarities, but you're able to see that how that one idea of giving objective study towards linguistics is actually shaping the entire, the entire broader spectrum. European आपका structuralism हो गया, American आपका structuralism हो गया, उन सबको shape करता है. अच्छा अब आ जाते हैं second part के ऊपर. ये था, ये सारा क्या था, ये पूरी की पूरी रामकथा थी structural linguistics के ऊपर. अब आ जाते हैं एक और category जो कि आपका generative linguistics. ये क्या है? ये आपका generative linguistics है. इसमें हम ज्यादातर Chomsky की ideas को पढ़ते हैं. इसके अंदर what are we basically looking at? We are looking at Noam Chomsky's ideas. इसमें Chomskyan ideas are basically playing a critical role. तो जो आपकी थ्योरीज ऑफ ग्रामर है, जो आपकी थ्योरीज ऑफ ग्रामर हैं, उसके अंदर हम लोग देखते हैं कि चॉम्स्की इज प्लेइंग अ वेरी क्रिटिकल रोल. इवन टुडे आपका जो कोडिंग है, आपका जो कंप्यूटर्स है, दोस पीपल आर क्रेजीली इन लव विद चॉम्स्की. आई रिमेंबर वन ऑफ आर मेंटर्स, किरण माई पेंडियाला. आई टोल्ड यू अबाउट डॉक्टर किरण माई पेंडियाला ऑल्सो. दो तीन बार मैंने वीडियोज में मेंशन किया हुआ. शी इज अमेजिंग स्टेलर वुमन एंड शी इज करंटली लाइक यू नो द एचआर हेड. शी इज द एचआर हेड ऑफ वेस्टर्न डिजिटल और सैंडिस्क. ये आपके चिप मैन्युफैक्चरर्स हैं. सो स्टोरेज सॉल्यूशंस जो प्रोवाइड करते हैं. सो डॉक्टर किरणमय पेंडियाला हैड द अपॉर्चुनिटी ऑफ मीटिंग चॉम्स्की डायरेक्टली, व्हिच इज टेलिंग यू दैट साइंस के वर्ल्ड के अंदर भी चॉम्स्की इज हैविंग अ वेरी इंपॉर्टेंट रेप्यूटेशन. नॉम चॉम्स्की इज जस्ट नॉट इंपॉर्टेंट फॉर लिंग्विस्टिक्स, बट ही इज ऑल्सो प्लेइंग अ वेरी क्रिटिकल रोल इन द डोमेन ऑफ साइंस कोडिंग. क्योंकि उनका जो LAD का कॉन्सेप्ट था, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस का जो कॉन्सेप्ट था, दैट इट्स फिटेड इन साइड अ ब्रेन, या फिर और भी बहुत सारे आइडियाज रिलेटेड टू ग्रामर, दे हैव बीन टेकन बाय द कोडर्स ऑल्सो. साइंस ने भी उनके आइडियाज को यूज किया हुआ है. सो दैट इज ऑफकोर्स लाइक समथिंग दैट यू आर एबल टू लुक एट. सो जेनरेटिव लिंग्विस्टिक्स क्या है? जेनरेटिव लिंग्विस्टिक्स इज बेसिकली टॉकिंग अबाउट, हाय प्रभात, हाय बच्चे, राइट. सो व्हाट यू आर एबल टू सी इज दैट जेनरेटिव लिंग्विस्टिक्स के अंदर, वी आर ट्राइंग टू लुक एट चॉम्स्कीज अप्रोचेस. चॉम्स्की क्या कहते हैं? चॉम्स्की कहते हैं दैट ही इज गिविंग अस अ कॉन्सेप्ट ऑफ जेनरेटिव ग्रामर. कह रहा है कि द मीनिंग्स ऑफ द वर्ड
words are actually coming out through the combination of words. Very similar to what even, you know, remember Saussure is talking about, that meanings are understood with respect to something. That is a relational theory of language meaning. Jo language ka meaning making hota hai, that is a relational theory. Remember, this is something that we did in the morning class also. So please remember that, please keep that in mind, that whenever we are talking about, whenever we are discussing about generative linguistics, uske andar generative grammar ka concept aa jata hai, which is trying to tell us that, you know, that meanings are generated through a combination of words. Meanings are getting generated through a combination of words which are coming together. Right, that is how you're able to understand the meaning. अब देखो ये बहुत important है. There are finite set of rules जो कि infinite constructions. हमारे words जो हैं they are finite. The grammar rules are finite. But still our utterances are unique and they are ranging to infinity. हमारी जो utterances है, for instance, यही अगर lecture आप कहीं और दोगे, आप इसी तरह से नहीं बोलोगे. यही अगर lecture आप दोबारा से बोल रहे हो, of course factual details आपकी same रहेंगी. लेकिन जो आपकी अटरेंस होगी, जिस तरह से आप बोलोगे, जिस तरह से आप, यू नो, यू विल ट्राई टू फ्रेम योर वर्ड्स विल बी वेरी डिफरेंट. सो देर आर इन्फिनिट अटरेंसेस, हमारी अटरेंसेस आर इन्फिनिट, बट देर आर फाइनाइट सेट ऑफ रूल्स. Alright, so you know the transformative concept of grammar, this was also the earlier version jo Chomsky ki theory thi. Generative grammar is also a concept that he's giving. So generative linguistics is trying to talk about how you're able to get the meaning of the words, right? Grammatical rules are making meaning in that particular context. That is something that you have to keep in mind. अच्छा, अब आपको ये भी याद रखना है, कुछ कुछ वर्ड्स वर्क्स जो आपके इंपॉर्टेंट है चॉम्स्की के, जो आपके एग्जाम्स में एज इट इज आते हैं. एक वर्क है सिंटैक्टिक स्ट्रक्चर 1957, दूसरा वर्क है थ्योरी ऑफ एस्पेक्ट्स ऑफ सिंटैक्स, ये भी एक वर्क है जो आपका चॉम्स्की का पूछा जाता है. सो दिस इज अ वर्क ऑफ नॉम चॉम्स्की, दिस इज अनदर वर्क ऑफ नॉम चॉम्स्की विच कम्स इन योर सिलेबसेस. तो कुछ कुछ इस तरह के क्वेश्चन भी आपके आते हैं, यू ऑल्सो हैव टू रिमेंबर, ठीक है? यू ऑल्सो हैव टू कीप दिस पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट इन माइंड, ठीक है? अच्छा, अब एक बहुत इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है नॉम चॉम्स के, जिसके बारे में बोलते हैं, दैट इज द आइडिया ऑफ कॉम्पिटेंस. नाउ व्हाट डू वी मीन बाय कॉम्पिटेंस? कॉम्पिटेंस इज बेसिकली द लर्नर और द यूजर ऑफ अ लैंग्वेज इज हैविंग फुल नॉलेज और द नॉलेज विच इज देयर. आपका लेवल ऑफ कॉम्पिटेंस कैसे गेज किया जाता है, कि आपका किस स्तर का नॉलेज है उस पर्टिकुलर, एज अ यूजर ऑफ दैट लैंग्वेज, एज अ पर्सन हुज यूजिंग द लैंग्वेज, प्लीज एक्सक्यूज मी, एज अ पर्सन इज यूजिंग द लैंग्वेज, आपका किस तरह का स्तर है. दैट इज वॉट यूर बेसिकली लुकिंग एट, दैट इज वॉट यूर बेसिकली ट्राइंग टू लुक एट. अब कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स विच आर एसोसिएटेड विद नॉम चॉम्स्की, सम इंपॉर्टेंट टर्म्स दैट यू आर हैविंग विच आर एसोसिएटेड विद चॉम्स्की. कॉम्पिटेंस एक टर्म है आपका, यू कैन रिमेंबर. वॉट डू वी मीन बाय कॉम्पिटेंस? कॉम्पिटेंस इज बेसिकली वेन एवर यू आर ट्राइंग टू लुक एट वेदर और नॉट द पर्सन इज हैविंग अ सर्टन लेवल ऑफ अ लैंग्वेज, दैट इज बेसिकली कमिंग एज अ पार्ट ऑफ योर कॉम्पिटेंस, ठीक है? फिर आ जाता है आपका परफॉर्मेंस, you able to use that language in actual concrete situations. जो लैंग्वेज आपने सीखी है, देखो प्रॉब्लम लैंग्वेज लर्नर्स, ESL में भी हम लोगों ने क्या करा था, इंग्लिश एज अ सेकेंडरी लैंग्वेज, इंग्लिश फॉर स्पेशल पर्पसेस, इंग्लिश लर्निंग जो आपकी सारी चीजें हैं, हम लोगों ने इससे पहले ESL के बारे में भी देखा था. उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम क्या देखी जाती है, इज दैट द फैक्ट दैट यू नो परफॉर्मेंस में प्रॉब्लम होता है. इवन वेन वी आर डिस्कसिंग अबाउट लर्नर्स ऑफ इंग्लिश, दे आर वेरी गुड विद द रीडिंग एस्पेक्ट, बट दे आर नॉट वेरी गुड वेन इट कम्स टू क्रिएटिंग दैट स्पीच पैटर्न. लेकिन परफॉर्मेंस इज actually whether or not we are able to use that particular language or not. There is a very important concept of D's and S. Kisiko pata hai D's aur S kya hote hain? Ye likh lo if you are not aware about it. D's is actually meaning with a deep structure. D's ka matlab kya hota hai bache? D's ka matlab hota hai aapka deep structure. What do we mean by deep structure? Deep structure kya ho jata hai? Whenever you are trying to look at the syntactic structure. Jab bhi aap syntactic structure ko dekhte ho, level of language ko dekhte ho, that is basically called as a D's. That is basically called as a D's. जो आपका deep structure है, जो आपका syntactic level है, उसको हम deep structure कहते हैं. फिर आपका आ जाता है S's. S's का क्या मतलब हो जाता है? S's is basically the surface structure. When you're trying to look at के outward structure क्या है? देखो, फॉर इंस्टेंस, इफ यू आर ओनली कंसर्न्ड अबाउट क्रिएटिंग अ वर्ड और क्रिएटिंग अ सेंटेंस, दैट इज द एस स्ट्रक्चर. यू आर ओनली कंसर्न्ड अबाउट द सर्फेस, कि भाई आपने ये सेंटेंस गलत लिखा है, इसको ऐसे लिख देना. बट डी स्ट्रक्चर होता है व्हेन यू आर एक्चुअली ट्राइंग टू गो इनटू ग्रेटर डिटेल, यू आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड ऑल्सो, राइट? सो प्लीज कीप दैट एस्पेक्ट प्रॉपरली इन माइंड, कि आपका डीज, राइट, यू आर हैविंग दिस एंटायर कॉन्सेप्ट. व्हाट इज दिस एंटायर कॉन्सेप्ट? दिस एंटायर कॉन्सेप्ट इज बेसिकली रिलेटेड टू योर डीज एंड एस, राइट? दिस इज एसोसिएटेड विद योर डीज एंड एस.
यस, तो इस चीज को भी अच्छी तरह से ध्यान में रखना. दिस इज ऑल्सो अ वेरी वेरी सिंपल येट क्रिटिकली इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट दैट ऑल ऑफ यू शुड कीप इन माइंड, द डीज एंड द एसेस. द डीज इज बेसिकली द डीप स्ट्रक्चर व्हेन यू आर ट्राइंग टू लुक एट द डीपर स्ट्रक्चर, एंड द एसेस इज द सर्फेस स्ट्रक्चर. ये दोनों आप ट्राई कर रहे हो वेन एवर यू आर ट्राइंग टू लुक एट अ सेंटेंस, उसका अरेंजमेंट जब आप देख रहे हो, यू आर लुकिंग एट बोथ ऑफ देम. यू कैन गेट दिस क्वेश्चन ऑल्सो इन योर एग्जाम, सो यू कैन ऑलवेज कीप दिस इन माइंड. सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है, जनरेटिव लिंग्विस्टिक्स दो तरह की चीजों के बारे में कहते हैं. वन इज द एक्विजिशन ऑफ लैंग्वेज, जिसके अंदर आ जाता है आपका कॉन्सेप्ट ऑफ LED, दैट इज लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस. कि हमारे ब्रेन के अंदर क्या हो रहा है, हेमलता, दैट इज एब्सोल्युटली डिफरेंट. ये सारा कुछ साइंटिफिक स्टडी है. आइसबर्ग टेक्निक इज वेरी, रिमेंबर इन द 8 PM क्लास, दिस इज व्हाट आई टोल्ड यू, इंट्यूटिव एंड काउंटर इंट्यूटिव. तो यू नो दिस इज नॉट इंट्यूटिव, वो आइसबर्ग टेक्निक इज इंट्यूटिव. दैट इज अ थिन डिफरेंस बिटवीन साइंसेस एंड ह्यूमैनिटीज, अनफॉर्चुनेटली, राइट. एंड वी आर लकी दैट यू नो स्टूडेंट्स ऑफ लिटरेचर वी आर लुकिंग एट लिंग्विस्टिक्स, जो कि इट इज अ प्रॉपर साइंटिफिक ऑब्जेक्टिव स्टडी ऑफ लैंग्वेज. सो डोंट गेट कंफ्यूज अबाउट दैट, ओके, डोंट गेट कंफ्यूज अबाउट दैट एट ऑल. पर ये क्वेश्चन आपका आ जाता है डीज एंड एसेस का, तो आपको पता होना चाहिए डीप स्ट्रक्चर एंड सर्फेस स्ट्रक्चर, ये आपको पता होना चाहिए. लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस अकॉर्डिंग टू यू नो चॉम्स्की इज ही अर्लियर प्रपोज दिस कॉन्सेप्ट, कि हमारे ब्रेन के अंदर पहले से ही देयर इज अ लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस. हमारे ब्रेन के अंदर पहले से ही देयर इज अ लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस, एंड दिस लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस जो हमारे ब्रेन के अंदर है, दिस इज एनेबलिंग अस टू अक्वायर लैंग्वेज. तो जब हम लोग व्हेन वी आर किड्स एंड वी आर एबल टू अक्वायर अ लैंग्वेज विदाउट गोइंग टू द स्कूल, विदाउट लर्निंग द ग्रामर, हम लोग कितनी अच्छी फ्लुएंटली अपनी मदर टंग बोलने लग जाते हैं. वो किसकी वजह से होता है, वो फ्लुएंटली हम मदर टंग बोल रहे हैं बिकॉज ऑफ योर LED और बिकॉज ऑफ योर एक्विजिशन पावर. तो एक्विजिशन का क्या मतलब होता है, एक्विजिशन इज बेसिकली related to the natural environment. कैसे आप natural environment में you are able to acquire the language. In the natural environment you are very comfortably able to acquire that particular language. जबकि learning का क्या मतलब हो जाता है, learning is a conscious process. मैं I'm trying, it is a non-natural, it is in the non-natural environment मैंने बनाया है. I've enrolled for the classes, I've enrolled for certain classes. For instance, like you know, if you have to learn French in Delhi, there's this organization called Allianz, everyone goes and joins that. Similarly, agar aapko German seekhna hai, there's so many organizations that teach that. So what you're able to see is that learning is actually a non-natural environment process. It is a conscious process. Main jaanbujh ke khud kar rahi hoon because I want to learn the language. Whereas acquisition is something that I've taken over. Acquisition is something that we have taken over. Ritik Dosanjh keh rahe hai, mummy ki wajah se hame language acquire ho jati hai. Mummy and family jo bhi keh lo, hai na, we are able to acquire the language. ठीक है, सो दैट इज वॉट यू आर बेसिकली एबल टू लुक एट, दैट इज वॉट यू आर बेसिकली एबल टू सी. अच्छा, नाउ व्हाट डू वी मीन बाय लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस. लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस कहता है दैट देयर इज, दिस इज एक्चुअली अ हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट दैट ही टॉक्स अबाउट. इट्स नॉट कि हमारे ब्रेन के अंदर LED है, इट इज नॉट दैट हमारे ब्रेन के अंदर लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस है. व्हाट बेसिकली LED इज टॉकिंग अबाउट, LED इज टॉकिंग अबाउट दिस हाइपोथेटिकल मॉड्यूल ऑफ ह्यूमन माइंड. ठीक है, इट्स टॉकिंग अबाउट. राकेश कुमार बरवर बच्चे, गुड मॉर्निंग. आप टेलीग्राम पे अगर फॉलो कर रहे होते तो आपको पता चल जाता, बिग सरप्राइज था 5 बजे, है ना. वी रीब्रांडेड आवर सेल्स नाउ. ग्रेड अप इज नो मोर ग्रेड अप, लाइक इट्स नॉट कॉल्ड ग्रेड अप, इट्स कॉल्ड बायजूस एग्जाम प्रेप. इट्स नॉट इवन कॉल्ड बायजूस, बायजूस इज डिफरेंट, देयर इज अ डिफरेंट आर्म ऑल टुगेदर, वी आर अ डिफरेंट आर्म ऑल टुगेदर व्हिच इज कॉल्ड बायजूस एग्जाम प्रेप. ठीक है, तो गुड मॉर्निंग बच्चे राकेश कुमार बरवर. बच्चे अगर आप टेलीग्राम पे वो जो पोस्ट हम लोग डालते रहते हैं, वो सिर्फ आपको यू नो वी जस्ट आर पोस्टिंग इट सो दैट यू गेट क्लटर्ड विद मैसेजेस, दैट इज ऑल्सो सो दैट यू कैन टेक अ लुक एट इट. ठीक है, बट नंदलेस बहुत अच्छा लगा ये देख के कि आप सो रहे थे. चलो कोई बात नहीं, लेट्स जस्ट कंटिन्यू विद दिस. ओके सारा, वेरी बैड. हाँ, तो मुझे 9 बजे मिलो. यू गाइस आर हैविंग अ क्लास टुमारो इन द मॉर्निंग एट 9 o'clock ना. आई विल टेक सारा सुरभि, मैंने सबके नाम लिख लिए हैं. आई हैव रिटन ऑल ऑफ योर नेम्स. हाउ डू आई नो, यू गाइज गो स्लो, दैट इज द रीजन. आई प्रिपेयर ओनली 30 slides, ओके.
चलो हाइपोथेटिकल मॉड्यूल, हाइपोथेटिकल मॉड्यूल आपका ह्यूमन माइंड जो बना रहे हैं आपका नॉर्म चॉम्स्की, सो इट्स हाइपोथेटिकल, इट्स नॉट कि अगर आप अपने ब्रेन को कट कॉप कट करोगे एंड यूल डाइसेक्ट इट एंड यूल बी एबल टू फाइंड एन एलईडी, दिस अ हाइपोथेटिकल मॉड्यूल जो कहता है कि हमारे अंदर इनेट प्री डिस्पोजिशन है एज ह्यूमंस. यू नो दिस इज अ डिफरेंस बिटवीन ह्यूमन लैंग्वेज एंड एनिमल लैंग्वेज सिस्टम. ह्यूमन लैंग्वेज और एनिमल लैंग्वेज सिस्टम में यही आपका बिगेस्ट अंतर होता है. दिस इज लाइक यू नो वन ऑफ द बिगेस्ट थिंग्स दैट यू आर बिगेस्ट चेंजेस दैट यू आर एबल टू सी. ओके नाउ सम वेरी क्विक क्वेश्चंस जल्दी से आ जाते हैं जस्ट बिकॉज कितने सारे बच्चे कह रहे हैं कि आधे घंटे की क्लास थी, आधे घंटे की क्लास थी, तो अब जल्दी से क्वेश्चंस पे आ जाते हैं. आई वांट ऑल ऑफ यू टू आंसर, देयर आर जस्ट वेली 10 क्वेश्चंस टुडे. लेट्स जस्ट क्विकली सी, लेट्स जस्ट क्विकली सी. चलो लेट्स सी हाउ मेनी ऑफ यू आर एबल टू आंसर दिस क्वेश्चन करेक्टली बाय दिस ईयर. ओके इना, वेरी गुड देबलीना. देबलीना स्टार्टेड आंसरिंग द क्वेश्चंस आल्सो, शी इज नॉट क्रिबिंग, इट इज नॉट हाफ एन आवर, इट्स अ लिटिल मोर देन हाफ एन आवर. थोड़ा सा भी ज्यादा कर लो तो ऑल ऑफ यू रियली गेट वेरी क्रैंकी, हाँ, लाइक लिटिल बेबीज. आई एम ऑल्सो किडिंग, डोंट वरी. ओके आई एम ऑल्सो किडिंग, डोंट वरी. Thank you, Trupti. That's really sweet of you. That's very, very sweet of you. Okay, great. I think a majority of you have given the right answer. Identify the work below which does not belong to literature of the 18th century. 18th century is basically the age of enlightenment. 18th century ko kon kon se epithets diye gaye? Let's just quickly revise. Epithets kon kon se diye hue hain? First of all, it is called as the age of scandal. This is the age of periodicals क्योंकि यहाँ पर आपके Whigs and Tories periodicals आ रहे हैं. You having Tatler, Rambler, Review, Spectator, Idealer, all your periodicals are coming. So this is also the age of periodicals. Remember, this is very, very popularly termed as the age of enlightenment. इसको हम एक और age का नाम दे रहे हैं. That is the age of enlightenment, or it is also called the neoclassical age, or very, very popularly termed as the Augustan age as well. Can you see so many names are given? And what are the most important historical events? The Treaty of Utrecht is important. You also have to remember the Act of Union, which is again becoming crucial. When is Queen Anne dying? When is the Hanoverian kingdom starting in the form of George the First, George the Second, and George the Third? Kis tarah se Robert Walpole is becoming a very corrupt, shrewd politician, aur unko kafi sare log attack kar rahe hain. This is also time period where you are able to see that Robert Walpole's son Horace Walpole, he's a writer who's associated with Gothic literature, and he's having friends like Thomas Gray. So all of these become very important. Whenever you do an easy question, don't just do the easy question and go away. Try to make sure, are you able to revise certain important aspects or not? That is also critically important. ठीक है? तो यहाँ पर you have to keep in mind that advancement of learning आपका जो है, this is a work written by Francis Bacon, and this work is not coming. This work is not a work which is coming in the 18th century. The remaining works that you are having are all a part of 18th century except for advancement of learning. Advancement of learning को छोड़ के बाकी आपके जो सारे works हैं वो 18th सेंचुरी में है. ये मैंने कितनी बार अब बोल दिया है, मॉक नेट्स में भी मैंने बार बार जानबूझ के इसीलिए जॉन बनियन के पिलग्रिम्स प्रोग्रेस से क्वेश्चन दिए हैं. आई होप अप टिल नाउ यू वुड हैव, सो सॉरी. If you're following the classes regularly, you would have definitely been able to answer this. Let's just see how many of you are able to get the right answer, how many of you are in a position to get the right answer. चलो जल्दी जल्दी से बताइए यहाँ पर क्या सही जवाब हो जाएगा. Very good. Some of you have started answering the question as well. This is an allegory that we are having, which is in two parts. आपके दो parts कब कब publish हुए? 1678 और 84 में. दो parts आपके कब कब publish हुए हैं? The two parts that you are having, 1678 and 1684, two parts हैं. सबसे पहले part में Christian के साथ हो रहा है, second part में उसकी wife के साथ हो रहा है, right? So that is another aspect that you can keep in mind. Very good, very good, very good. Majority of you have answered this question correctly. Which among the following is a place
phase through which John Bunyan's Christian does not pass. I hope you remember Slough of Despond, The Valley of Humiliation, Vanity Fair, he's passing. But Mount Helicon, he's not passing, right? Mount Helicon, he's not passing. Slough of Despond, Interpreter's House, House of Beautiful, right? The Valley of Humiliation, Valley of Shadow of Death, Vanity Fair, Doubting Castle, The Delectable. Iski na ek list bana lena, jahan jahan se he's passing. Ye aapke Oxford Companion to English Literature mein achhi tarah se de rakha hai. If you're trying to look at kis tarah se, how we're able to see that John Bunyan is trying to basically compile and compress ke Christian ki kya journey rahi hai. Theek hai, Christian ki kya journey rahi hai, that is something that you're able to look at. Chalo, let's come on to the next point. Which of the following statements about the lyrical ballets is not true? Which of the following is actually not true? Do hi questions hai, bahut hi simple hai, and I'm sure all of you should be able to get this right. None of you should be able to get this wrong. It's a very, very simple question. You should be able to get it right. Absolutely, Shantika, very good. चलो जल्दी से बताइए, व्हाट इज द करेक्ट आंसर हियर? Very good, very good. It carried only one ballet, that was Rime of the Ancient Mariner. This is true, हमें not true करना है. It also printed from Gray's Elegy written in a country churchyard. It did not do that, ठीक है? It was only having the works of Wordsworth and Coleridge. Wordsworth के 19 works थे, and you had Coleridge के 4 poems which were added over there, right? Nothing else was there. Let's come on to the next question. Let's see, this is a very simple question. I'm sure all of you would be able to answer this. One of the texts was published earlier than 1955. It was published earlier than 1955. Identify the text. Which text are we talking about? Very good, very good, very good. But see, this is what you are able to see. All the first three ones, if you're going to be looking at the proper dates of publication, you'll be able to see that 1955 is the right answer. Jabki Samuel Beckett ka Waiting for Godot, Etienne Godot, which is the original French title that you had, was actually published earlier. It was published earlier than 1955. And that is the reason, even in the answer keys, fourth was the correct answer. That is the reason, very good Priyanka Senapati, that is the reason. But in the answer case also, your fourth was the correct answer. Chalo, let's come on to the next question. Let's see how many of you get it right. Who among the poets in England during the 1930s had left leaning tendencies? I think ye to aapko sote hue bhi aa jana chahiye, because hum logon ne ab itni baar inko discuss kar liya hai. We've had one or two questions in every sessions on the poets of 1930s, also called the Auden School, also called the Pink Poets, also called the Pylon Poets. Hum logon ne kal bhi inke upar question kiya tha that this giant woman, naked woman, which is open in front of each and every person, right? Let's just see how many of you are able to get the right answer here. Very good, very good, very good, very good. I can see the correct answers coming in. So 1930s ke poets ko kya kaha jata hai? They are also called Oxford poets. They are also called Auden group of poets, right? We are also calling them as Auden group of poets. They are also called Oxford poets. They are also called Max Ponday group of poets. Inko Pylon poets bhi kaha jata hai. They are also called Pylon poets. That's another name that we are able to see that they are getting in. So please remember that. Please keep that in mind that, you know, these are all the groups. So W.H. Auden, Louis McNeice, Cecil Day Lewis, Stephen Spender, they're all a part of your Auden School of Poetry. Chalo, let's come on to the next question. Name the theorist who divided poets into strong and weak and popularized the practice of misreading. This is a very simple question and a very, very important question that you are having, because remember, he is an American literary critic. He was also a professor at the Sterling, the Sterling Professor of Humanities at Yale University. So, brilliant writer. Kya ek work likh rahe hai? The Anxiety of Influence, the Theory of Poetry. When is it getting published? 1973.
उसके अंदर ही इज टॉकिंग अबाउट, उसके अंदर ही इज टॉकिंग अबाउट. वेरी गुड एलॉन मस्क, दैट इज द राइट आंसर. बच्चे चलो जल्दी से बताइए यहाँ पर व्हाट इज द करेक्ट आंसर, व्हाट विल बिकम द राइट आंसर. एंड दिस इज योर होमवर्क फॉर टुडे. आई रियली वांट यू गाइस टू गो बैक टुडे टू दिस पर्टिकुलर राइटर एंड आई रियली वेरी गुड हैरल्ड ब्लूम इज द राइट आंसर. द एंजाइटी ऑफ इन्फ्लुएंस और अ थ्योरी ऑफ पोएट्री जो 1973 में आपकी आ रही है. ही टॉक्स अबाउट स्ट्रांग एंड वीक एंड दिस इज योर होमवर्क फॉर टुडे. आई रियली वांट यू टू गो इन टू इन डिटेल ऑफ दिस पर्टिकुलर आंसर क्योंकि ये क्वेश्चन आपका हैरल्ड ब्लूम के थ्योरी से आता है. यू कैन टेक द हेल्प ऑफ योर ऑक्सफोर्ड कंपेनियन टू क्रिटिकल थ्योरी इन ऑर्डर टू कंप्लीट दिस एस्पेक्ट. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों वाला है, एवरीवन शुड गेट इट राइट. इन रेप ऑफ द लॉक बाय अलेक्जेंडर पोप, राइट, अलेक्जेंडर पोप रिपीटेडली कंपेयर्स बिलिंडा टू. रिमेंबर आपके कौन कौन से एडिशंस आ रहे हैं, सो यू फर्स्ट हैव टू रिमेंबर द एडिशंस व्हिच आर कमिंग इन. पोस्ट दैट यू ऑल्सो हैव टू रिमेंबर, सो देर आर टू कैंटोस, फाइव कैंटोस विद क्लारिसा स्पीच. देर आर थ्री एडिशंस दैट आर कमिंग इन. यू शुड एक्चुअली गेट दैट एस्पेक्ट इन माइंड. ओके, वंदर गलत इज ऑल टेकिंग पंगास विद एलॉन मस्क. माय स्टोरी टेलिंग इज एलॉन मस्क इज प्रिपेयरिंग फॉर यूजीसी नेट. सरप्राइजिंग, आई थिंक मे बी अ लिटरेचर लवर. नो, ओके, ग्रेट, fantastic, right, absolutely right. The sun is the correct answer. The sun is the correct answer that you're having. Rape of the Lock, very important mock epic, which is also using the Rosicrucian mythology. Kis tarah se is using the Rosicrucian mythology, that also becomes important. Theek hai, that is also something which is critically crucial for all of you. Okay, let's come on. Which of the following awards is not given to Indian English writers? Which of the following award is not given to Indian English writers? Kaun sa award nahi diya jata hai? Kaun sa award nahi diya jata hai? Because this award is actually based in Great Britain. Very good. Gaurav is given the right answer. Shantika is given the right answer. Zaid, Gyanpeeth is given to Indians. Okay, Gyanpeeth is given to Indians. Absolutely right. You know, after 2005, what happened was that the Whitbread Prize, which was given to British writers, was actually called as the Costa Book Award because it was held by Costa Coffee as a subsidiary. Okay, so 2005 ke baad, this Whitbread Prize was also famously termed as the Costa Book Award. It was also called the Costa Book Award. This award is not given. This award is not given to Indians, whereas the Booker Prize, the Sahitya Academy Award, the Gyanpeeth Award, all these prizes are being given to Indians, but the Whitbread Award is exclusively for British thinkers as well as British citizens. Okay, let's come on to the next question. Very simple, I'm sure a lot of you should be able to get the right answer here. Yahan pe sabka ekdam sahi jawab hona chahiye. Everyone should get the right answer. I don't really want any one of you to give the wrong answer over here. Let's just see how many of you get the correct answer. And remember, theaters are getting closed multiple times due to plagues as well in the Elizabethan times. So, theater ke bhi jo pointers hai, wo aap ek ek sheet pe bana lena. Kaun-kaun se aapke theaters hain jo important hai. What are the roles that these theater houses are playing? That is also important. Theek hai? Chalo, jaldi se batao, what is the correct answer? So sorry. Correct. 1642 is the right answer. The Puritans were shutting down all theatres in England. This is also the start of the Civil War. Remember, Charles the First ne kya kiya tha? Charles the First ne aapka 11 years tyranny kar diya tha. He was having 11 years ka tyranny and therefore people were absolutely disgusted by what he had done, and what they really wanted was a complete replacement. And he was also beheaded in 1649, which was the first ever time that English people had done such a thing, such as beheading their own monarch. They had earlier never ever done such a kind of a thing. Okay, chalo aao next question pe chalte hain. So remember, look at ye sare na keywords aapko dekhna aana chahiye. Ye sare keywords agar aap dekh loge to automatically you will be able to give the right answers, right? Chalo jaldi se bataiye, what is the correct answer here bache? So sorry. I'm so sorry.
Right, absolutely. AC spine burn is not the contemporary of Wordsworth and Coleridge. Robert, this is actually a typo. This has to be Robert Southey, Walter Scott, William Hazlitt. They're all contemporaries. AC Swinburne is not. AC Swinburne is rather associated with both pre-Raphaelite Brotherhood as well as your aesthetic movement. He's also associated with aestheticism. He's also a person who's associated with aestheticism. Chalo, jaldi se dusre question pe aate hain. Let's just see how many of you are able to answer. This is an important question. यस कोटली पोएट्स आर योर कविलियन. बच्चे कोटली पोएट्स ना आपके फिलिप सिडनी के टाइम पे भी आ रहे हैं. ठीक है, हुज क्वेश्चन वाज दिस? आरती गर्ग. बच्चे कोटली पोएट्स आर आल्सो कमिंग ड्यूरिंग द टाइम ऑफ सर फिलिप सिडनी. देर आल्सो कॉल्ड योर सिल्वर पोएट्स. राइट, सिल्वर पोएट्स का भी कॉन्सेप्ट आपका आता है. हु आर द सिल्वर पोएट्स? दे वर द एरिस्टोक्रेटिक पोएट्स ऑफ दैट टाइम. राइट, सो दिस इज आल्सो क्वेश्चन दैट कम्स इन योर एग्जाम. एक्सेलेंट, मोस्ट ऑफ यू हैव गॉट इट राइट. हु अमंग द फॉलोइंग इज क्रेडिटेड विद द मेकिंग ऑफ द फर्स्ट अथॉरिटेटिव डिक्शनरी ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज? पहला अथॉरिटेटिव डिक्शनरी of English language किसने बनाया है? So we are able to see that Dr. Samuel Johnson is the person who is the creator of the first authoritative dictionary. What is it called? It's called the Dictionary of the English Language. It is called the Dictionary of the English Language. It is getting published in 1755. 1755 में it is getting published, right? Let's quickly come on to the next question, and I think this is the last question if I'm not wrong. Yeah. No. Sorry. I'm so sorry. Yeah. जल्दी से बताइए, what is the correct answer? प्रेरणा बुकर होनी चाहिए. एंड डोंट वरी, वंस व्हेन आई एम बैक, तो आई होप ऑल ऑफ यू आर अवेयर, 9th, 10th, 11th इज योर ऑफ. वंस व्हेन आई एम बैक, आई विल बी टेकिंग बैक टू बैक सेशंस ऑन द मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क्स इटसेल्फ. और आपके मॉक नेट्स भी हम लोग स्पीड से करेंगे, सो डोंट वरी एट ऑल. तभी ये 3 दिन का अच्छे से ब्रेक ले लेना, थोड़ी पार्टी वार्टी भी करनी है, तो यू गाइज कैन एंजॉय योर सेल्फ अ लिटिल. बट डू ट्राई एंड स्टडी, एंड आफ्टर दैट ऑफ कोर्स लाइक यू नो वील हैव बैक टू बैक सेशंस, सो डोंट वरी अबाउट इट. इन ड्राइडन्स एसे ऑन ड्रामेटिक पोएसी, हु ओपन्स द डिस्कशन ऑन द बिहाफ ऑफ एंशियंट्स? हम लोगों ने ये बहुत बार देख लिया है. I hope no one is having any problems with regards to this. ठीक है, हम लोगों ने कहा था CA, remember CA, this is how we had remembered. Kreitz is the person who's representing the ancients. Ancients को represent कौन कर रहा है? Kreitz is the person who's representing the ancients. Neander, who is Dryden himself, is representing, he is trying to defend English drama. Remember we had talked about LF, LFD. So Lycidas is the person who's trying to talk about, he is trying to discuss about French drama. And Eugenius is the person who talks about the modern. हम लोगों ने एमर्सन, सो हाउ हैड वी लर्न्ड? रिमेंबर यू यूज्ड टू हैव मैथ्स के अंदर LHS इज इक्वल टू RHS, ऐसा कुछ हम लोगों ने करा था. सो इसकी जगह यू कैन जस्ट रिमेंबर LFD. ओके नो, दिस इज क्रेजी. वेट, आई क्रिएट अ न्यू अच्छा वाला क्रिएट करते हैं कुछ, या फिर बच्चों तुम लोग अच्छी तरह से करो. पूजा, जस्ट टू मोर क्वेश्चन लेफ्ट, टू मोर क्वेश्चन आर लेफ्ट, यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इट. ठीक है, सो हु सिंटैक्टिकल इज बेसिकली सपोज टू बी डूइंग विद द सिंटैक्स, द अरेंजमेंट दैट इज देयर, द सर्फेस लेवल अरेंजमेंट आपका होता है, राइट? दैट इज व्हाट यू आर टॉकिंग अबाउट. ओके, सो ओ माय गॉड, इज दिस, नहीं ये तो कुछ और ही है. अच्छा चलो, राइट. लिसिडियस इज अ पर्सन हु सपोर्टिंग फ्रेंच ड्रामा. लिसिडियस इज अ पर्सन हु सपोर्टिंग फ्रेंच ड्रामा. क्राइट्स इज सपोर्टिंग द एंशियंट्स. यूजेनस हम लोगों ने कैसे याद किया था? यूजेनस वी हैड लर्न्ड फ्रॉम एमर्सन. एमर्सन की तरह हम लोगों ने कहा था, बिकॉज EM एमर्सन. यूजेनस इज सपोर्टिंग द मॉडर्न्स. नियांडर इज अ पर्सन हु इज ड्राइडन हिमसेल्फ, ही इज सपोर्टिंग इंग्लिश ड्रामा. ही इज सपोर्टिंग इंग्लिश ड्रामा. तो इसको याद रखना, और ये रियलिटी में क्या क्या फिगर्स हैं, रियलिटी में ये लोग कौन कौन है, दैट इज ऑल्सो समथिंग दैट have to remember, क्योंकि ये भी एक क्वेश्चन इजी सा आपका एग्जाम में आता है. ये भी एक क्वेश्चन आपका इजी सा आपके एग्जाम में आता है. ठीक है, सो प्लीज कीप दैट एस्पेक्ट प्रॉपरली इन माइंड. लेट्स कम ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. लेट्स कम ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है. आई एम श्योर अ लॉट ऑफ यू वुड बी एबल टू आंसर दिस क्वेश्चन करेक्टली. दिस इज अ क्वेश्चन दैट केम इन 2005. अच्छा हाँ, यू आर राइट. यू नो देर आर ओनली नाउ there are only 3 questions more left. Then I'll let all of you go. There are just 3 questions more left. चलो जल्दी से बताओ. हाँ, वेरी गुड. प्राची हैड सेड एमएसएन बिकेम सीए देन लेफ्ट न्यूयॉर्क. वेरी गुड प्राची. प्राची इज अ स्कॉलर ऑफ टुडे, सो प्राची हैज मेड दिस. प्राची राणा इज सेइंग दैट यू नो एमएसएन बिकेम सीए देन लेफ्ट
न्यूयॉर्क. ओके प्राची का देख लो कमेंट सेक्शन के अंदर, शी इज अ स्कॉलर ऑफ द डे. ऑलराइट, शी इज अ स्कॉलर ऑफ द डे. ये है यूपी. एंड प्राची, व्हाट यू गेट एज गिफ्ट आई विल टेल यू. ठीक है, व्हाट यू विल गेट एज गिफ्ट आई विल टेल यू. सो शी इज अ स्कॉलर ऑफ द डे फॉर गिविंग अस अ निमोनिक ऑफ द डे. वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी इंप्रेसिव. चलो जल्दी से बताओ व्हाट इज द करेक्ट आंसर हियर. दिस इज अ डेब्यू नॉवल ऑफ मोनिका अली दैट वी आर टॉकिंग अबाउट. एब्सोल्युटली राइट, दिस इज ब्रिक लेन. इट कम्स इन मल्टीपल यूनिवर्सिटी सिलेबसेस ऑल्सो. इसका इन डिटेल एनालिसिस भी हो चुका है. द नॉवल इज टेलिंग अस अबाउट हाउ नाज़नीन इज गेटिंग मैरिड टू चानू. चानू इज द पर्सन हुज देयर. बांग्लादेशी इमिग्रेंट कम्युनिटी के बारे में 2007 के अंदर इसकी एक फिल्म भी बनी थी ऑन ब्रिक लेन. सो विच ऑफ द फॉलोइंग नॉवल्स डिस्क्राइब्स इज ट्राइंग टू डिपिक्ट द प्लाइट ऑफ द बांग्लादेशी इमिग्रेंट्स इन ईस्ट लंडन. ब्रिक लेन इज द वर्क बाय मोनिका अली. मोनिका अली इज ब्रिक लेन इज द वर्क. ठीक है, चलो वेरी क्विकली लेट्स जस्ट आंसर. दिस इज द लास्ट, नो द सेकंड लास्ट क्वेश्चन. और इसके बाद एक और क्वेश्चन है, देन वी आर डन फॉर द डे. स्नेहा, मेरे जोक्स तुम क्रैक कर रही हो ना, तो मिलो मुझे सुबह 9 बजे. तुम्हारी छामत लगाती हूँ मैं तुम्हारी. लाइक यू नो, आई डेफिनेटली मेक श्योर दैट वी आर मीटिंग टुमारो. राइट, येस, वेरी गुड, वेरी गुड. चलो जल्दी से बताइए व्हाट इज द करेक्ट आंसर. द ईयर 1939 प्रूव टू बी अ वेरी क्रूशियल ईयर फॉर टू इम्पॉर्टेंट राइटर्स इन इंग्लैंड. व्हाट वॉज द रीजन? अच्छा, ये जब शिफ्ट हो रहा है तो थोड़ा हेजी हो रहा है ना. ओके, आई प्रॉब्ली डू समथिंग. जस्ट रवीना, जस्ट वन मोर क्वेश्चन बच्चे, इसके बाद हम लोग एंड कर रहे हैं. ठीक है, इसके बाद हम एंड कर रहे हैं. फर्स्ट इज एब्सोल्युटली द राइट आंसर. 1938 इज व्हेन येट्स पास्ड अवे एंड ऑर्डन इज ऑल्सो लीविंग इंग्लैंड. ऑर्डन इज ऑल्सो ट्राइंग टू राइट ऑन येट्स. सो दैट इज अगेन एन एलिजी, दैट्स अगेन अ ट्रिब्यूट दैट ही इज राइटिंग. द लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे दैट वी आर हैविंग दैट इज सॉरी Right, the last question that we are having for today, that is the Enlightenment was characterized by. The Enlightenment is getting characterized by. Sounds like मैं आऊंगी नहीं सुबह, मैं तुम्हें खींच के लाती हूँ अब. हाँ, चलो जल्दी से बताइए what is the correct answer. This is the last question. This is the last question that you are having. The Enlightenment was characterized by. What was it characterized by? Accelerated industrial production and general well-being of public. A belief in the universal authority of reason and emphasis on scientific experimentation. कौन सा है? Is it industrial production or is it reason? Absolutely right. ठीक है, आपका industrial production is a benchmark that is happening after Enlightenment. After Enlightenment, industrialization start हो जाती है. अभी period में क्या चल रहा है? अभी period में fourth industrial revolution चल रही है, digital industrial revolution चल रही है, which is also referred टू एज लेट कैपिटलिज्म. हम लोगों ने कॉन्सेप्ट ऑफ लेट कैपिटलिज्म भी आपके मॉकनेट में पढ़ा था. राइट, वेयर टेक्नोलॉजी इज बिकमिंग वेरी इंपॉर्टेंट. एंड द सेकंड आंसर इज एब्सोल्युटली द करेक्ट आंसर. अ बिलीफ इन द यूनिवर्सल अथॉरिटी ऑफ रीजन, एम्फेसिस ऑन साइंटिफिक एक्सपेरिमेंटेशन, रीजन, रैशनैलिटी, मैन्स इमर्जेंस फ्रॉम सेल्फ इम्पोज्ड इमेच्योरिटी. ये सारी चीजें आपकी इसके अंदर आ रही है. ठीक है, दे आर ऑल कमिंग ओवर हियर. ऑलराइट, ऑन दैट नोट वी आर गोइंग टू एंड ओवर हियर. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू गाइस 9th, 10th, 11th आर योर ऑफ डेज. दैट डजंट मीन कि आपकी क्लासेस कैंसल्ड है. द क्लासेस हैव ओनली बीन रीस्केड्यूल्ड. So these YouTube classes that will be taking place, I will give you an update on the Telegram platform, so don't worry about it at all. Please make sure that you're enjoying the most in these 3 days as well as studying very very hard, because it's a very critical period for all of you. Kuch bhi agar padhne ka man nahi karega, to at least make sure that you are picking up papers and trying to revise these papers. Tomorrow I will see you guys at 10 o'clock. Tomorrow I will see you guys at 10 p.m. So do join in. That will be on the Grade Up application. I will also share the link with all of you so that all of you can join. ठीक है, चलो टेक गुड केयर ऑफ yourselves. एंड इफ there are एनी अदर प्रॉब्लम्स, एनी अदर concerns दैट यू आर हैविंग, प्लीज फील फ्री टू लाइक यू नो buzz us, लेट अस नो अबाउट इट, एंड वील बी मोर देन हैप्पी टू हेल्प यू. राइट, एंड ऑफ कोर्स मेक श्योर दैट यू आर ऑल वेरी हैप्पी. Thank you so much, Trupti. That's really sweet of you. That's very, very sweet of you. Thank you so much. God bless each one of you. I will see you guys tomorrow at 10 p.m. And after that, there's chutti time for 3 days. Two-three classroom students ne to mujhe bol hi diya. Kehte hain, "Mummy, vacation jaisi feel aa rahi hai because we were having back-to-back classes for so many days." Okay. Absolutely, Zahida. Allah Hafiz. Thank you so much, everyone, for joining in. Good night. Shubh Ratri. Shabba Khair. Everything to all of you. All right? Yes, absolutely, Mohan. And also, like, you know, the rebranding part, which is done. Chalo. All right. God bless. 10 o'clock कल आ जाना, बिकॉज उसके बाद फिर छुट्टी है. ऑलराइट, चलो बाय, सी यू गाइस. स्नेहा, नेक्स्ट टाइम पक्का, अगर मैंने हाफ एन आवर काना और हाफ एन आवर से एक मिनट भी ज्यादा हो, यू लेट मी नो अबाउट इट. ठीक है, चलो, ओके, गॉड ब्लेस, बाय.